कहाँ से आए हो आप? देहरादून हाँ, या लो बोलो। साला ये यहाँ पे फोटोग्राफी चल रही है। अभी अभी हुआ यकीन कि आग है मुझ में कहीं ठीक है, हुई सुबह हमने अभी ये चीज देखी नहीं, हरकतें करनी शुरू हो गई। मैं चल गया सूरज को मैं मंदिर में निकल गया थोड़ी सी हम इसमें तो गंगोत्री में जा पा रहे हैं।